हेलो हेलो, वालेकुम सलाम। लाइटें पंखे लाया है पर वो अभी हमारे हवाले नहीं करी उन्होंने। वो संभाल के रखे हुए हैं, वो चोरी ना हो जाए वो ना। वो जब वो अंडे बच्चे निकल आएंगे फिर देगा हमारे को। नहीं नहीं, हमें क्या बोले, हमारे पेट में उनके दर्द होगा तो दे देगा, हम लगा देंगे। जब हमें देगा हम लगा देंगे। हम अभी अब हमारे पास अभी चाल है, हम काम कर रहे हैं। हमें जब देगा हम जब लगवा देंगे, मसला नहीं है। हाँ, हमारे को तो मसले नहीं, हमें देगा भाई, आज दे देगा हम आज लगा देंगे, कल दे देगा कल लगा देंगे। हाँ, वो समझता कि यहाँ से बहन से चोरी हो जाएगा। उसी का ही माल है, चोरी होएगा और किसी का नहीं चोरी होएगा।